हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने iQOO Z6 Pro एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन में अगर आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में प्रॉब्लम आ रही है तो इस प्रॉब्लम को आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, स्पीकर में प्रॉब्लम क्या आती है कि आपके स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आ रही होती है या फिर आती है तो वो धीरे धीरे आती है। ठीक है, तो ऐसी दिक्कत को आप कैसे दूर कर सकते हैं अपने फ़ोन से। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहले तो आपको करना क्या है, अपने मोबाइल फ़ोन में आपको जो है ना चेक करना है कि आपका मोबाइल फ़ोन का जो स्टेटस बार होता है इसमें आपको डीएनडी का ऑप्शन होता है, यानी कि डू नॉट डिस्टर्ब का। अगर ये आपका चालू है तो आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है। ठीक है ना, तो इसे आपको ऑफ कर देना है। ठीक है, और यहाँ पर आपको एक चीज़ और चेक करनी है कि आपका मोबाइल फ़ोन अगर साइलेंट मोड पे एक्टिवेट है तो इसे आपको साइलेंट मोड से हटा देना है। ठीक है, अब देखिए दोस्तों, साइलेंट मोड से आपको कैसे हटाना है कि आपको मोबाइल फ़ोन का वॉल्यूम बटन दबाएंगे ना तो आपका पेज ओपन होता है। इस बेल पे अगर ये क्रॉस का निशान लगाते हैं, क्रॉस का निशान हटा देना है, जिससे आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ आने लगेगी। ठीक है, अगर आपको इसमें जो है डू नॉट डिस्टर्ब का भी ऑप्शन नहीं मिलता है तो आपको करना क्या है कि आपके मोबाइल फ़ोन में सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको नीचे आना है, यहाँ पर आपको ये ऑप्शन मिल जाएगा, ये साउंड एंड वाइब्रेशन का, इसे सिलेक्ट करना है। इसके अंदर आपको ये ऑप्शन मिलेगा डू नॉट डिस्टर्ब का, इसे सिलेक्ट करना है। इसके अंदर आपको ये ऑप्शन मिलता है डू नॉट डिस्टर्ब का। इस ऑप्शन के सामने वाला बटन टैप करके ये अगर ऑन है ना तो इसे आपको ऑफ करना है, ब्लैक कलर में बटन ऑफ होना चाहिए। ठीक है ना, तो इससे क्या होगा, आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ आने लगेगी। ठीक है, अब यहाँ पर दोस्तों आपको अगला प्रोसेस करना क्या है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन को एक बार जो है रीस्टार्ट कर लेना है। ठीक है, रीस्टार्ट कैसे करना है, देखिए आपको अपने मोबाइल फ़ोन के साइड में जो पावर बटन होता है, इस पावर बटन को आपको उंगली से दबा के रखना है तो आपकी स्क्रीन के सामने एक पेज ओपन होगा। ठीक है, इस तरीके का यहाँ पर आपको ये देख सकते हैं रीस्टार्ट का ये ऑप्शन ये शो हो रहा है। रीस्टार्ट पे टैप करेंगे ना तो आपका मोबाइल फ़ोन जो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से क्या होता है कि आपके मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई छोटी मोटी दिक्कत होती है, प्रॉब्लम होती है तो वो सॉल्व हो जाती है। प्रॉब्लम क्या हो सकती है, देखिए आपका मोबाइल फ़ोन हैंग करता है, नेटवर्क की दिक्कत होती है, जैसे कि स्पीकर की भी दिक्कत होती है, तो ऐसी छोटी मोटी प्रॉब्लम जो है रीस्टार्ट करने से सॉल्व हो जाती है। ठीक है ना, आप अपने फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट ज़रूर कीजिए। ठीक है, और यहाँ पर दोस्तों आपको अगला प्रोसेस करना क्या है कि आपके मोबाइल फ़ोन का ये जो स्पीकर होता है ना, इसे आपको क्लीन कर लेना है, साफ़ कर लेना है। कई बार ऐसा होता है हम अपने मोबाइल फ़ोन को लंबे समय से यूज़ करते हैं ना तो स्पीकर के अंदर जो है धूल मिट्टी जमा हो जाती है। ठीक है, तो स्पीकर को आपको साफ़ कर लेना है। ध्यान रखिए, आपको स्पीकर को है ना हल्के हाथों से साफ़ करना है, ज़्यादा प्रेशर नहीं डालना है, हाथ से दबाव नहीं डालना है, ताकत नहीं लगानी है। अगर आप ज़्यादा प्रेशर से साफ़ करेंगे ना दबाव देके तो आपके स्पीकर के अंदर के पार्टिकल जो है वो डैमेज हो सकते हैं। ठीक है, जिससे आपका स्पीकर जो है वो कंप्लीट खराब हो सकता है। ठीक है ना, तो आपको हल्के हाथों से साफ़ करना है स्पीकर को। ठीक है, इससे भी आपके मोबाइल फ़ोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी। अब दोस्तों आपको अगला प्रोसेस क्या करना है कि आपके मोबाइल फ़ोन में जो है सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है। अगर आपने सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं कर रखा है तो इसे आपको अपडेट करना है। देखिए सॉफ्टवेयर अपडेट है या नहीं है, इसे आपको कैसे चेक करना है, सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट चालू कर लेना है। ठीक है, मोबाइल डेटा या वाईफाई आपको चालू कर लेना है। ठीक है, इसके बाद आपको मोबाइल फ़ोन की सेटिंग ओपन करनी है। सेटिंग में आपको ना नीचे आना है, यहाँ पर आपको ये ऑप्शन मिल जाएगा सिस्टम अपडेट का, इसे आपको सेलेक्ट करना है। इसके अंदर आपको है ना कोई सा भी अगर अपडेट का बटन या ऑप्शन दिखाई देगा तो इसे अपडेट पे टैप कर देना है। तो अगर दिखाई देता है तो ठीक है ना, तो टैप करेंगे ना तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन को अपडेट होने देना है, क्योंकि अपडेट होने में थोड़ा सा 10 से 15 या 20 मिनट भी लग सकते हैं। तो प्रोसेस अपडेट का कंप्लीट होने देना है। ठीक है ना, तो जिससे आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम जो है वो खत्म हो जाएगी। ठीक है ना, तो ये आपको अपडेट कर लेना है सिस्टम अगर अपडेट नहीं है तो। और यहाँ पर दोस्तों आपको एक प्रोसेस और करना है, अगर आपको ज़रूरत पड़े तभी करना है ये प्रोसेस जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। अपने फ़ोन को रीसेट कर लेना है। रीसेट कैसे करना है, देखिए अपने मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको ना नीचे आना है, सबसे नीचे आपको ये ऑप्शन मिलेगा सिस्टम का, सिस्टम पे सेलेक्ट करना है। अब इसके अंदर आपको ऑप्शन मिलता है रीसेट ऑप्शन, इसे सेलेक्ट करना है। इसके अंदर आपको ये ऑप्शन मिलता है इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट का, इसे सेलेक्ट करना है। इसके अंदर आपको ये नीचे ऑप्शन मिलता है इरेज ऑल डेटा का, इसे सेलेक्ट करना है। इससे क्या होगा, आपका फ़ोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके स्पीकर के साउंड की प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी। ठीक है ना, आपके स्पीकर में साउंड की आवाज़ आने लग जाएगी। तो यहाँ पर रीसेट करने से पहले आपको ध्यान रखना है कि आपके मोबाइल फ़ोन में जितना भी डेटा है ना, फोटो वीडियो डॉक्यूमेंट कॉन्टैक्ट लिस्ट, जो भी डेटा आपके फ़ोन में वो आपको किसी दूसरे मोबाइल फ़ोन में, कंप्यूटर में, लैपटॉप में ट्रांसफ़र कर लेना है, नहीं तो आपका डेटा सारा सारा डिलीट हो जाएगा, उसे रिकवर करना मुश्किल हो जाता है। ठीक है ना, तो यहाँ पर आपको अपने जीमेल आईडी, मोबाइल फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड भी लिख के रख लेना है, ताकि आप बाद में अपने मोबाइल फ़ोन को लॉगिन कर सके उसी जीमेल आईडी के साथ। ठीक है, तो ये सारे प्रोसेस आप करके देखेंगे ना तो आपके मोबाइल फ़ोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम जो है वो डेफिनेटली सॉल्व हो जाएगी। ठीक है, अब यहाँ पर दोस्तों आपको एक काम और करना है कि ये सारे प्रोसेस करने के बाद भी अगर आपके स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम अगर सॉल्व नहीं होती है ना तो आपको करना क्या है कि अपने मोबाइल फ़ोन को है ना सर्विस सेंटर ले जाना है। आपके मोबाइल फ़ोन का जो सर्विस सेंटर है वहाँ पे आपको ले जाना है, फ़ोन को दिखा देना है। हो सकता है आपके मोबाइल फ़ोन की बैटरी डैमेज हो गई हो। कई बार ऐसा होता है कि हमारे मोबाइल फ़ोन की जो बैटरी होती है वो फूलती नहीं है। ठीक है, फूलेगी नहीं और लेकिन अंदर से जो है इंटरनल
डैमेज हो जाता है, जिसकी वजह से भी हमारा स्पीकर की वजह से भी कमी आने लगती है, ठीक है ना। तो यहाँ पर दोस्तों आपको जो भी दिक्कत होगी वो आपको सर्विस सेंटर वाले बता देंगे, वो सॉल्व भी कर देंगे, ठीक है ना। तो ये लास्ट ऑप्शन होता है सर्विस सेंटर जाना।